ये गाड़ी आया है मेरे पास डिजायर, जो कि कस्टमर सर्विस करवाने के लिए आए थे, और जो कि कस्टमर का कंप्लेंट था कि मेरा क्लच का काम कर दीजिए। उसके बाद हम एचडीटी वगैरह लगाए तो क्लच का प्रॉब्लम नहीं था। इसमें देख सकते हैं इंजेक्टर सर्किट ओपन, सिलेंडर 1, सिलेंडर 2, इंजेक्टर सर्किट लो का कोड आ रहा है। तो क्लच का काम नहीं, इंजन मिस फायर भी कर रहा है। तो आगे चलिए दिखाते हैं कहाँ से इसका वायरिंग चूहा ने काट रखा है। तो हम दिखाते हैं आपको। इसमें क्लच का प्रॉब्लम नहीं है। ये देख सकते हैं, ये वायरिंग चूहा काट रखा है इंजेक्टर का एयर फिल्टर वगैरह सब ने खोल रखे हैं, ये काट दिया है। अब इसको हम तार को जोड़ेंगे, उसके बाद देखेंगे। वायरिंग रिपेयर कर दिए हैं, देख सकते हैं। गाड़ी स्टार्ट कर रहे हैं। अब इसको लाइट को क्लियर करेंगे। क्लियर हो गया, नो डीटीसी फाउंड। यहाँ लाइट भी चला गया, मिसिंग भी सही हो गया। ठीक है, कोई डीटीसी नहीं है, इंजन में मिसफायर नहीं है। तो ऐसा नहीं, कस्टमर बोल दिए क्लच के लिए, क्लच कर दो, गाड़ी नहीं भाग रहा है, यहाँ प्रॉब्लम कुछ और है और कर दिए कुछ और। तो जो प्रॉब्लम है टेक्नीशियन को वही प्रॉब्लम पे ध्यान देना चाहिए। चलिए धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।